एशियाटिक लायन दुनिया में सिर्फ इंडिया के गुजरात स्टेट में पाए जाते हैं। इनका मेन होम गिर नेशनल पार्क है। गिर फॉरेस्ट ड्राई डेसिडियस फॉरेस्ट एंड ग्रासलैंड से बना हुआ है, जहां लायन को पानी, शेड एंड शिकार इजीली मिल सकता है। एक टाइम में एशियाटिक लायन एक्सटिंक्ट होने के करीब थे, लेकिन प्रोटेक्शन की वजह से उनकी पॉपुलेशन बढ़ रही है। इसलिए गिर फॉरेस्ट को एशियाटिक लायंस का लास्ट नेचुरल होम माना जाता है।